Hello everyone, welcome to the TeacherTube Science online study channel. Today we will discuss a new chapter of NCERT Science class 10, the chapter number 3, metals and nonmetals. So first of all we will see the physical properties of metals. Metals are solids, so most of the metals are solid. Only one exception is there, that is mercury. At the room temperature or the normal temperature, mercury is in a liquid state. So generally all the metals are solids. Metals are hard. Second, the metals are hard, except here also again some exceptions are there, that is lithium, potassium and the sodium. Okay, so metals are generally, all the metals are around 90 metals are there, but out of these 90 only these 3 metals are not hard, that is very soft and can be cut with the help of a kitchen knife. Next is, metals have a metallic luster. All the metals are having a metallic luster, that is luster means the shining. So they have a specific sign that is called metallic shining, and all the metals having this property. Then the metals are malleable, means the property in which a substance, an object can be beaten into thin sheets. This property is called malleability, and so metals are having this property, that is metals are malleable. Next is, metals are ductile also. So metals can be drawn into wires, and this property is called ductility. Metals have high melting points. Yes, obviously all the metals, most of the metals are having high melting points and boiling points as well. Gallium and cesium have low melting point. These are the some exceptions again. So gallium and cesium are having low melting points. They melt in the palm of the hand. If we take a little piece of gallium or a cesium in our palm, it will be melt. Next is, metals have high boiling points. All the metals are having high boiling points. Their boiling point is very high. And generally, we are talking about general metals, okay, not some exceptions. There may be some exception for each and every properties for the metals, but we are talking about a general properties of the metals, and these exceptions are also very important for the exams. Okay, metals are good conductors of heat as well as electricity. Also all the metals are good conductors of heat. The best conductor of heat and electricity is, that is silver, okay, and then it comes copper. Poor conductors are lead and mercury. These are also metals, but these are called poor conductors. Metals are good conductors of electricity, that we have discussed. Best conductors are silver and copper. And the next is, metals are sonorous, means sonority means a special feature of metals, means in this property metals produce at sound. This sound is called sonority. Okay, this property is called sonority. So all the metals produce a sound when it is beaten, and this property is called sonority. So we can say most of the metals are sonorous. There are again some exceptions, whether like this sodium, then the potassium and the mercury also. Okay, next we come to the physical properties of non-metals. So non-metals may be solids, may be liquids or may be gases also. Solids like carbon, sulfur, phosphorus, etc. As a liquid, that is the only substance or the only non-metal is bromine, and
As a gas, there are many. These are oxygen, hydrogen, nitrogen, etc. Okay, so when the metals were, most of the metals were solids here, most of the metals are having different types of physical properties. These are having physical states, that is solids, liquids and gases. And out of these three also, again that solid and the liquids are their favorite states. Only a bromine is there, that is found in liquid state. Next is non-metals are soft. Yes, metals were hard, but non-metals are soft except diamond. So diamond, which is the hardest natural substance in the world, so this is an exception. Diamond is hardest substance, but others, all other non-metals are generally soft. Non-metals do not have luster. Most of the non-metals have no shining, and that is why they are called non-lustrous. Except one exception is there, that is iodine, that it's having luster, and again the diamond also having the luster. Non-metals are non-malleable. Again, we cannot beat the non-metals to form a plate or thin seeds. We cannot turn. So these are called non-malleables. So again, next is non-metals are not ductile. We can say non-ductile. So we cannot make wires from non-metals. Next is non-metals, which are solids and liquids, have low melting points. Yes, correct. All the non-metals are having low melting points and as well the low boiling point also. Non-metals are bad conductors of heat. Yes, and same way, bad conductors of electricity also, except the graphite. Graphite is the only non-metal which conduct the electricity. How this is happening, this we'll discuss in the next chapter. Non-metals are non-sonorous. Okay, the sonority property jo hai, that is not found in the non-metals. Now we will discuss the chemical properties of metals. First we will discuss about the chemical properties of metals, then we will discuss about the chemical properties of non-metals also. First of all, let us see the reaction of metals with oxygen. How the metals react with oxygen, the environmental oxygen that is found in the air, how the metals react with this. So generally the metals react with oxygen to form metal oxides. So metal oxides will be formed when they came in contact with the oxygen. So when copper is heated, one example is given here, when copper is heated, it combines with oxygen to form copper oxide. So one equation is given here, that is balanced equation, okay, that we have learned in chapter number first only. When aluminium is heated, it combines with oxygen to form aluminium oxide. In the same way, copper and aluminium. Then some metal oxides are basic oxides because they react with water to form bases. Yes, some metal oxides. Now the oxides are formed. Now the metal oxides are basic in nature. Their nature is basic. So these basic oxides, they react with water to form bases. They will form base. So here we can say sodium, when comes in contact with oxygen, it will form sodium oxide. Then the sodium oxide will contact with the water, then it will become it will form sodium hydroxide, that is a base. Okay, then potassium also coming in contact with oxygen, it will form the potassium oxide. Then the potassium oxide will come in contact with water, and it will form the potassium hydroxide. Some metal oxides show acidic and basic properties. They are called amphoteric.
यहाँ बहुत अच्छे से समझने की बात है. देर आर सम मेटल्स विच शो बोथ द प्रॉपर्टीज. फर्स्ट वन द एसिडिक एंड द बेसिक प्रॉपर्टी. बोथ द प्रॉपर्टी आर बींग शोन बाई द सेम मेटल ऑक्साइड्स. सो दीज मेटल ऑक्साइड्स आर कोल्ड एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स. फॉर एग्जाम्पल एल्यूमिनियम ऑक्साइड्स. ओके, ऑक्साइड्स ऑफ एल्यूमिनियम एंड ऑक्साइड्स ऑफ जिंक. सो जिंक ऑक्साइड एंड एल्यूमिनियम ऑक्साइड्स आर शोइंग बोथ द प्रॉपर्टीज ऑफ एसिडिक एंड बेसिक नेचर. सो दैट इज़ वाई दीज आर कोल्ड एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स. दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द एग्जाम पर्पज. सो सोडियम एल्यूमिनियम ऑक्स हियर दिस इज द बेसिक नेचर कमिंग कॉन्टैक्ट विद हाइड्रोक्लोरिक एसिड देन इट विल फॉर्म एल्यूमिनियम क्लोराइड एंड इट विल रिलीज वाटर. दिस इज द property of bases. Okay, then if aluminum oxide coming in contact with NaOH, mean that is sodium hydroxide, that is base, it will form sodium aluminate and will release hydrogen also. So these are the acidic behavior of aluminum oxides. Now the reactivity of different metals with oxygen is different. Yes, all the metals having a different speed, we can say different priority to react with oxygen. For metals like potassium and sodium react vigorously with oxygen and catch fire if kept in open. Yes, अगर पोटेशियम और सोडियम को ओपन में रख दिया जाएगा तो दे विल कम इन कॉन्टैक्ट विद ऑक्सीजन एंड दे विल कैच फायर वेरी क्विकली. हैंस दे आर स्टोर्ड इन केरोसिन टू प्रिवेंट बर्निंग. इसलिए इनको बचाने के लिए केरोसिन में रखा जाता है. इफ मैग्नीशियम इज हीटेड इट बर्न्स विद अ ब्राइट फ्लेम. अगर मैग्नीशियम को गर्म किया जाता है तो एक ब्राइट फ्लेम के साथ में जलता है. If iron is heated, it glows brightly. अगर iron को गर्म किया जाता है तो ये bright तरी चमकते हुए ये glow करता है. If copper is heated, it does not burn but forms a black coating of copper oxides. Okay? जब copper को गर्म किया जाता है तो ये copper oxide बनाता है और ये shining तो नहीं करती लेकिन एक black coat बनाती है. सिल्वर एंड गोल्ड डज नॉट रिएक्ट. यस, ये वेरी इंपॉर्टेंट, इसीलिए ऑर्नामेंट्स में इसको यूज़ किया जा रहा है. सिल्वर एंड गोल्ड डज नॉट रिएक्ट विद ऑक्सीजन इवन एट हाई टेम्परेचर. बहुत हाई टेम्परेचर पर भी सिल्वर और जो गोल्ड हैं दीज मेटल्स डू नॉट रिएक्ट विद ऑक्सीजन. सम मेटल्स लाइक मैग्नीशियम एल्यूमिनियम जिंक lead etc forms an oxide layer over it which prevents further oxidation. हाँ, there are, इसीलिए हमने lesson number 1 में पढ़ा था कि magnesium का जो एक ribbon लेते हैं हम तो उसको हम sandpaper से क्या करते हैं, rub करते हैं. तो rub करने का जो reason था वो क्या था कि जब magnesium oxygen के contact में आता है तो क्या बना लेता है, वो क्या बनाता है, magnesium oxide बनाता है जो उसके ऊपर एक coat की तरह जम जाता है. ठीक है, ऑक्साइड लेयर बना लेता है जो एक लेयर बन गई. अब लेयर के वजह से फर्दर उसमें एक्टिविटी नहीं होगी, फर्दर रिएक्शन उसका नहीं होता है, इसलिए उस कोट को हटाना जरूरी होता है रिएक्शन करवाने के लिए. ठीक है, सो दे आर कॉल्ड सेल्फ प्रोटेक्टिंग मेटल्स. ये ऐसे मेटल्स हैं जो खुद की सुरक्षा खुद ही करते हैं, इसलिए इनको सेल्फ प्रोटेक्टिंग मेटल्स भी कहते हैं. नेक्स्ट हमने पढ़ा रिएक्शन विद ऑक्सीजन हमने पढ़ लिया है. नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द रिएक्शन ऑफ मेटल्स विद वाटर. सो मेटल्स रिएक्ट विद वाटर टू फॉर्म मेटल ऑक्साइड्स और मेटल हाइड्रोक्साइड्स एंड हाइड्रोजन ऑल्सो. फॉर एग्जाम्पल सोडियम व्हेन कम्स इन कॉन्टैक्ट विद वाटर इट ब्रिंग मेक्स सोडियम हाइड्रोक्साइड एंड रिलीज हाइड्रोजन. Potassium also in the same way releases hydrogen. Calcium also releases hydrogen and forms calcium hydroxide. Aluminium also and the ferrous also. Okay? Iron also react with same way.
द रिएक्टिविटी ऑफ डिफरेंट मेटल्स विद वाटर इज डिफरेंट. यस, अलग अलग मेटल की वाटर के साथ जो रिएक्टिविटी है वो कितनी फास्ट होगी कितनी स्लो होगी ये भी डिपेंड करती है हर मेटल के ऊपर. तो अलग अलग मेटल की जो रिएक्टिविटी है वो डिफरेंट डिफरेंट है. फर्स्ट ऑफ ऑल सोडियम एंड पोटेशियम रिएक्ट वायोलेंटली. हाँ, सबसे स्पीडली करते हैं सोडियम और पोटेशियम जो है सबसे स्पीडली वाटर के साथ रिएक्शन करते हैं विद कोल्ड वाटर टू फॉर्म सोडियम हाइड्रोक्साइड एंड हाइड्रोजन एंड कैचेस फायर. और इसी फास्ट रिएक्शन की वजह से ये कैच फायर को कैच कर लेते हैं. नेक्स्ट इज कैल्शियम रिएक्ट्स लेस वायोलेंटली विद वाटर टू फॉर्म कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एंड वाटर एंड डज नॉट कैच फायर. कैल्शियम जो है वो वाटर के साथ रिएक्शन इतना विगोरसली या वायोलेंटली नहीं करता है और आसानी से वो स्लोली अपनी रिएक्शन कंप्लीट करता है और फायर कैच नहीं करता है. नेक्स्ट इज मैग्नीशियम रिएक्ट्स ओनली विद हॉट वाटर. ठंडे पानी के साथ मैग्नीशियम की रिएक्शन नहीं होती टू फॉर्म मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एंड हाइड्रोजन. मेटल्स लाइक एल्यूमिनियम आयरन जिंक ऑल्सो रिएक्ट ओनली विद स्टीम टू फॉर्म द मेटल ऑक्साइड्स एंड हाइड्रोजन. स्टीम के साथ इनका रिएक्शन होता है, वाटर के साथ इनका रिएक्शन नहीं होता है. मेटल्स लाइक लेड कॉपर सिल्वर एंड गोल्ड डू नॉट रिएक्ट विद वाटर. ये ऐसी मेटल्स हैं जो वाटर के साथ में किसी भी टाइप की कोई रिएक्शन शो नहीं करती है. नाउ रिएक्शन ऑफ मेटल्स विद एसिड्स. एसिड्स के साथ में मेटल्स का रिएक्शन किस टाइप से होता है देखते हैं. सो मेटल्स रिएक्ट विद डाइल्यूट एसिड्स टू फॉर्म सॉल्ट एंड हाइड्रोजन. फॉर एग्जांपल मैग्नीशियम व्हेन रिएक्टेड विद हाइड्रोक्लोरिक एसिड इट फॉर्म्स मैग्नीशियम क्लोराइड एंड रिलीजेस हाइड्रोजन. तो यहाँ क्या हो रहा है, एक रिएक्शन का नाम हमने लेसन नंबर 1 में पढ़ा होगा. कौन सी रिएक्शन होगी ये बताओ, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. करेक्ट, यहाँ पर मैग्नीशियम जो है हाइड्रोजन को क्या कर रहा है, डिस्प्लेस कर रहा है. अगेन एल्यूमिनियम रिएक्ट्स विद हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जिंक ऑल्सो रिएक्ट विद हाइड्रोक्लोरिक एसिड एंड फेरस ऑल्सो रिएक्ट विद आयरन, आयरन ऑल्सो रिएक्ट विद हाइड्रोक्लोरिक एसिड एंड दे फॉर्म्स मेटलिक क्लोराइड. ओके, एंड हाइड्रोजन इज रिलीजेस. द रिएक्टिविटी वेरीज फ्रॉम मेटल टू मेटल. और ये रिएक्टिविटी है ये भी मेटल टू मेटल रिएक्ट वेरी करती है, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट इनकी स्पीड होती है. फॉर द अबव मेटल द डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी इज मैग्नीशियम सबसे ज़्यादा होगी, देन एल्यूमिनियम, देन जिंक, देन फेरस. कॉपर सिल्वर एंड गोल्ड डू नॉट रिएक्ट विद डाइल्यूट HCl. कॉपर सिल्वर और गोल्ड जो हैं वो डाइल्यूट HCl के साथ में किसी टाइप की कोई रिएक्शन शो नहीं करते हैं. हाइड्रोजन गैस इज नॉट इवॉल्व व्हेन मेटल्स रिएक्ट विद नाइट्रिक एसिड. यहाँ एक एक्सेप्शन है, ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, इसको थोड़ा सा अच्छे से समझ लेना. जब हाइड्रोजन जो मेटल्स जो हैं, जब मेटल्स की रिएक्शन नाइट्रिक एसिड के साथ करवाई जाती है तो जनरली जो भी एसिड के साथ जब रिएक्शन होती है तो हाइड्रोजन रिलीज होती है. लेकिन यहाँ हम देख रहे हैं कि जब नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्शन होता है मेटल का तो हाइड्रोजन रिलीज नहीं हो रही है. अब क्यों, बिकॉज इट इज़ अ स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट. ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है एंड इट ऑक्सीडाइजेज द H2. हाइड्रोजन को भी ये ऑक्सीडाइज कर देता है टू प्रोड्यूस टू वाटर एंड इटसेल्फ रिड्यूस टू ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन. खुद तो नाइट्रोजन में रिड्यूस हो जाता है, ऑक्साइड हो जाता है, और जो हाइड्रोजन है उसको भी किस में ऑक्सीडाइज कर देता है, वाटर में. ठीक है, फॉर एग्जांपल यहाँ दिया है जैसे कॉपर है, ये HNO3 के साथ जब इसकी रिएक्शन होगी तो कॉपर नाइट्रेट बनेगा और वाइट जो यहाँ पर जो हाइड्रोजन रिलीज हुआ वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवा के और इसको वाटर बना देते हैं और NO2 यहाँ से रिलीज हो जाता है. तो यहाँ पर हाइड्रोजन जो है रिलीज नहीं हो रही, जो कि एक सिम्टोमेटिक रिएक्शन होती है. नेक्स्ट रिएक्शन ऑफ मेटल्स विद मेटल सॉल्ट सॉल्यूशन. मेटल का जो सॉल्ट सॉल्यूशन होता है उसके साथ में मेटल की क्या रिएक्शन है इसको हम देखते हैं. ए मोर रिएक्टिव मेटल डिस्प्लेसेस अ लेस रिएक्टिव मेटल फ्रॉम इट्स सॉल्ट सॉल्यूशन, दैट इज कॉल्ड डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. यही तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, अभी हमने देखा था. मेटल जो है वो
अपने से कम रिएक्टिव मेटल को डिस्प्लेस कर देता है और उसकी जगह खुद जो है बैठ जाता है. फॉर एग्जाम्पल, मैग्नीशियम डिस्प्लेसेस कॉपर फ्रॉम कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन. इट मीन्स मैग्नीशियम इज हायर एक्टिव मेटल देन दैट ऑफ द कॉपर. सो कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव कौन हो गया? मैग्नीशियम. ठीक है. सो व्हेन मैग्नीशियम इज रिएक्टेड विद कॉपर सल्फेट, मैग्नीशियम डिस्प्लेसेस द कॉपर एंड इट फॉर्म्स द मैग्नीशियम सल्फेट. ओके. एंड द कॉपर इज रिलीज्ड. जिंक डिस्प्लेसेस कॉपर. अगेन कॉपर इज लेस रिएक्टिव एंड जिंक इज मोर रिएक्टिव देन ए. दैट इज वाई द कॉपर इज अगेन डिस्प्लेस्ड बाई जिंक ऑल्सो. अगेन आयरन डिस्प्लेसेस कॉपर. आयरन से भी लेस रिएक्टिव है कौन? कॉपर. दैट इज वाई आयरन जो है कॉपर को डिस्प्लेस कर देता है और फेरस सल्फेट बनता है यहाँ पर. ठीक है. तो ये कुछ एक्टिव रिएक्शन थी. अब रिएक्टिविटी सीरीज ऑफ मेटल्स, यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट, इसको समझ लेना. ये एग्जाम में आती हैं कौन ज़्यादा रिएक्टिव है और कौन सी जो मेटल है वो कम रिएक्टिव है. सो इसके रिलेटेड 100% क्वेश्चन आ ही जाता है. द अरेंजिंग ऑफ मेटल्स इन द डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ द रिएक्टिविटी इज कॉल्ड रिएक्टिविटी सीरीज ऑफ मेटल्स. मेटल्स को जब हम उसकी रिएक्टिविटी की डिक्रीजिंग ऑर्डर में रखते हैं, मीन सबसे हाई जो एक्टिव जो मेटल है उसे सबसे ऊपर रखेंगे और सबसे लेस जो रिएक्टिव मेटल है उसको सबसे नीचे रख रहे हैं. सो यहाँ मोस्ट रिएक्टिव मेटल एंड दिस इज द लीस्ट रिएक्टिव मेटल. गॉट इट. सो पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक, फेरस, लेड, हाइड्रोजन, कॉपर, मर्करी, सिल्वर एंड द गोल्ड. दिस इज द डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी ऑफ मेटल्स. इसको हम इस तरह से याद कर सकते हैं. याद करने की एक ट्रिक है इसकी. कहाँ से शुरू करेंगे हम? या तो ऊपर से नीचे की तरफ कर लो, चाहे नीचे से ऊपर की तरफ कर लो, कोई बात नहीं है, है ना. सो प्लीज सेंड लायंस, कैट्स, मंकीज एंड जेब्रास इन टू लवली हॉट कंट्रीज, साइंड जनरल पेंगुइन. ओके. ये इस तरह से अगर हम शॉर्ट में इसको याद रखें तो हो सकता है. सो प्लीज में पोटेशियम, सैंड से सोडियम, लॉयन से लिथियम, कैट से कैल्शियम, मंकी से मैग्नीशियम, एंड से एल्यूमिनियम, जेब्रा से जिंक, इनटू से आई फॉर आयरन, लवली एल फॉर लेड, हॉट से एच फॉर हाइड्रोजन. यहाँ ये ध्यान देने की बात है, हाइड्रोजन जो है ओनली मैटर है जो कि नॉन मेटल से है, बाकी सभी क्या हैं? ये मेटल्स हैं. देन साइंड मीन्स एस फॉर सिल्वर, कंट्रीज कॉपर, सी ओ मीन्स कॉपर, एंड जनरल मीन्स गोल्ड, एंड पेंगुइन मीन्स प्लैटिनम. दिस इज द रिएक्टिविटी सीरीज ऑफ मेटल्स. इसको और एक तरीके से हम याद रख सकते हैं. प्लीज स्टॉप कॉलिंग मी एक्यूट जेब्रा, आई लाइक हर कॉल स्मार्ट गोट. देखो प्लीज से बन जाएगा हमारा पोटेशियम, स्टॉप में एस से बनेगा हमारा सोडियम, कॉलिंग से कैल्शियम बनेगा, मी से मैग्नीशियम बनेगा, ए से एल्यूमिनियम बनेगा, क्यूट से कार्बन बन जाएगा, जेड से जेब्रा से जिंक, आई से आयरन, लाइक से लेड, हर हाइड्रोजन, कॉल से कॉपर, स्मार्ट से सिल्वर और गोट से गोल. देखिए ये एक कोई फाइनल तरीका नहीं है आपको लर्न करने का, ये अपने अपने तरीके हो सकते हैं, लेकिन हमने इसको कई दिनों से हमने पढ़ा है. आप इसका और तरीका भी, नया तरीका भी आप इन्वेंट कर सकते हैं, लेकिन एक तरीका है जिससे आप इनको याद रख सकते हैं, क्योंकि कई बार भूल जाते हैं. तो इस तरह की ट्रिक जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट हेल्प करती है हमारे. इसके बाद आता है हमारा एक्वारेजिया. इसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे एक्वारेजिया को. और इसके बाद कुछ और चीज़ें बची हुई हैं हमारी, जैसे हाउ डू मेटल्स एंड नॉन मेटल्स रिएक्ट, आपस में कैसे रिएक्ट करते हैं. तो ये चीज़ें हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा. सो होप आपको समझ में आया होगा, और अगर समझ में आया है सो प्लीज़ लाइक द वीडियो एंड शेयर विद योर फ्रेंड्स ऑल्सो. थैंक यू वेरी मच.